क्या आपका पिल्ला रात में ठीक से नहीं सोता, बेचैनी महसूस करता है? पिल्लों को नई जगह पर सोने में परेशानी हो सकती है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि माँ की हृदय की धड़कन की ध्वनि उन्हें शांति महसूस कराती है? आइए जानते हैं कैसे। इस वीडियो में हम आपको देंगे एक सरल समाधान। माँ की धड़कन की धुन पिल्लों को सुरक्षा का एहसास दिलाती है और उनकी चिंता को दूर करती है। अब हम आपको देंगे 60 मिनट की हार्ट बीट साउंड थेरेपी। आप जानते हैं पिल्ले की नींद में सुधार लाने के लिए बेस्ट टिप्स। सोने से पहले हल्का मसाज करें, यह उनके शरीर को रिलैक्स करता है। शांत माहौल बनाएं, रात को तेज आवाज़ों से बचें। सोने की टाइम को फिक्स करें, रोज एक ही समय पर सुलाएं। हृदय की धड़कन की आवाज़ का उपयोग करें, यह उन्हें माँ के पास होने का एहसास दिलाती है। इन टिप्स को आजमाएं और हमें बताएं कि आपके पिल्ले ने कितनी अच्छी नींद ली। अगर यह वीडियो आपके पिल्ले के लिए मददगार रहा तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब